हाँ तो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में दिलीप योगी बाइक डॉक्टर के नाम से। जिसमें आज हम आपको बता रहे हैं कि ट्यूबलेस टायर बार बार पंचर हो रहा है। टायर में अभी सही माल है, जान है, तो उसमें आप किस प्रकार से ट्यूब डलवा सकते हैं और डलवा के उस टायर की उम्र बढ़ा सकते हैं। कम से 1 साल 1.5 साल और चला सकते हैं। उसको फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आप ट्यूबलेस टायर बाद में डलवा लो, जिससे आपका पैसा भी बचेगा, नुकसान भी नहीं होगा। आप 300 रुपये, 250 रुपये, 300 रुपये का ट्यूब डलवा के टायर की बढ़ जाएगी आपकी, आप डलवा सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। रोज रोज नए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।